हेलो एवरीवन। सो मैंने ये टेम्पल ज्वेलरी ऑर्डर करा था मीशो से, तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ कि दैट हाउ वाज द क्वालिटी। तो ये कुछ सिल्वर फिनिश में मेरे पास आया है एंड इस पे बहुत ही सुंदर यहाँ पे लक्ष्मी माँ की जो मूर्ति है वो बनी हुई है। ग्रीन एंड रेड टोन में है, नॉट एग्जैक्टली रेड, ये थोड़ा सा टोमेटो रेड जो था वो है एंड नीचे में बहुत ही अच्छी सी मोती है। सो इस प्राइस पॉइंट पे मुझे ये ज्वेलरी बहुत अच्छी रिसीव हुई है। अगर आपको गोल्ड से हटके कुछ टेम्पल ज्वेलरी चाहिए सो डेफिनेटली आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड साइड में आपको दिख रहा है कि स्टाइल किया वही कैसा लग रहा है। एंड बाय द वे इसके साथ छोटे छोटे कान के बूंदे भी आए, इस पर भी लक्ष्मी माँ बनी हुई है। सो हाईली रिकमेंडेड प्रोडक्ट फ्रॉम माई साइड। थैंक